चलो के साथ में तो मैदान है तो बांध लगी है ना, पानी भी वैसा खुलेला है। अब इतनी दूर आए तो मतलब देख लो, यही टी शर्ट की इसी मेरी फोटो है यहीं की, यही साइड यही देखा हूँ मैं, रखा था मैंने डीपी पे, यहीं की थी वो, ये रेलिंग पे चलते हुए थी।